Good evening, everybody. This is the second part of cephalometry. Today we will be studying about the different types of analysis that are important in undergraduate level. I'll not waste any more time, so let us start first with the first analysis, the most common one, that is the Stainer's analysis. The Stainer's analysis, it was developed by Cecil C. Stainer with an idea of providing maximum inference to the least number of measurements. He divided his analysis into three parts, okay? Skeletal, dental, soft tissue. So, an important point to note here is that the name of the author analysis was given by Cecil C. Stainer. It's an important Viva question. And I also want you people to see this photograph in the book. It is given in your textbooks. Sometimes it is often asked as a spotting question in exams. So, the Stainer analysis is divided into three parts, skeletal, dental, and soft tissue. First, we'll go to the skeletal part. Okay, so first we'll proceed to the skeletal part. Here, total there are five parts in skeletal analysis, five measurements. First is the SNA angle. So I'll not get into the details of the landmarks which I've already explained to you all. So I'll just briefly tell you what is it. Okay. So, here is my cella, S, and here is my nasion. So, SNA angle is the angle between SN line and NA line, okay? SN line is cella to nasion line, and NA line is from nasion to point A. So, this interior angle here forms the SNA angle. It indicates the relative anterior-posterior, that means aage piche, positioning of maxilla in relation to the cranial base. So, cranial base kya hai yahan pe? The cranial base here is represented by the SN line. SN line represents the anterior cranial base here. Just a second. Okay. So, the SN line here indicates the anterior cranial base. So what is SNA angle? It is the angle that denotes the relationship between the maxilla to the anterior cranial base. Okay, that means anterior cranial base ka position is positions the maxilla normally kitna aage ya kitna piche hai, anterior posterior, that is our SNA angle. Average mein this angle is mean value is 82 degree. If this value is more than 82 degree, it is that means maxilla is prognathic in relation to the anterior cranial base. Prognathic matlab aage placed hai, jaw bone itself, maxillary bone. And less than 82 means maxilla is retrognathic in relation to the anterior cranial base. The second analysis is the SNB angle. The SNB angle, it indicates the anteroposterior positioning of the mandible in relation to the cranial base. That means aage piche, SNB. Basically, here is the S, here is the nasion, cella to nasion, and nasion to point B. Ye line draw karne ke baad jo interior angle hai yahan pe, this is the SNB angle. Okay, this angle gives us the inference of the anterior posterior positioning of the mandible in relation to the cranial base represented by SN line. Okay, so if this angle mean value is 80 degree, if it is more than 80 degree, it means mandible is prognathic, forwardly placed. And if it is less than 80 degree, it means retrusive, yeah, posteriorly placed. Third is the ANB angle. This angle indicates the positioning of the maxilla and mandible to each other. That means maxilla in relation to the cranial base kya hai? That is represented by SNA. Mandible in relation to the cranial base kya hai? That is represented by SNB. But how we will relate maxilla to mandible? That is given by the ANB angle. It relates the maxilla and mandible to each other. The mean value kya hai? 2 degree. And more than 2 degree hoga, that means the patient is a class 2 skeletal tendency. 2 degree matlab kya hai? Maxilla is ahead of mandible. If there is ANB angle is 2 degree, that means SNA is 2 degree more than SNB. That means maxilla is forwardly placed in relation to mandible. That means it has a class 2 skeletal tendency. If the ANB angle is less than 2 degree, that means the patient is a class 3 skeletal tendency. The fourth one is the mandibular plane angle.
So mandible plane angle, it indicates, it gives an indication of the growth pattern of the patient. So basically, kya hai? Here we have the SN line. Here we have the mandible plane angle, which in Stainer's analysis is GOGN. GOGN is the mandibular plane in Stainer's analysis. So इन दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है दिस एंगल इज द मैंडिबुलर प्लेन एंगल. ओके, एवरेज में दिस एंगल इज 32 डिग्री. इफ दिस एंगल इज लेस देन 32 डिग्री, 32 से कम है, दैट मीन्स हॉरिजॉन्टल ग्रोथ पैटर्न है. मोर देन 32 डिग्री क्या है? वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न. ठीक है, द फिफ्थ एंगल इज द ऑक्लूजल प्लेन एंगल. सो ऑक्लूजल, दिस इज द SN प्लेन एंड ऑक्लूजल प्लेन. इन दोनों के बीच में जो हमने लाइन ड्रॉ करा और एंगल निकाला, दिस एंगल गिव्स अस द ऑक्लूजल प्लेन एंगल. ओके, इन डिग्रीज एवरेज में इट इज क्या है? 14.5 डिग्रीज. ठीक है, इफ इट इज मोर और लेस, इट इंडिकेट्स अ डेविएशन फ्रॉम द नॉर्मल, व्हिच इज नॉट गुड फॉर द ट्रीटमेंट प्लान. एवरेज में मोर देन 2 to 3 degrees ऑक्लूजल प्लेन एंगल चेंज नहीं होना चाहिए फॉर ट्रीटमेंट स्टेबिलिटी. ओके, सो ऑक्लूजल प्लेन क्या है? Occlusal plane angle क्या है? It indicates the relation of occlusal plane to the cranium and the face, and it also indicates the growth pattern of the patient. Occlusal plane angle अगर ज़्यादा है, more than 14.5, that means it is a vertical growth pattern. Less है, that means it is a horizontal growth pattern. So what are the 5 endpoints, 5 skeletal measurements in Stainer's analysis? दीदी, please, पिछला वाला जो आपने बताया था, occlusal plane और mandibular plane, वो दोनों मिलते नहीं है ना, तो वो angle कैसे कैसे measure करते हैं, वो थोड़ा बता देंगे आप? मेजर करने के लिए बेसिकली व्हाट वी हैव टू डू इज एक स्केल लेके जो मैंडिबुलर प्लेन है ना, उसके ऊपर रख के एक पैरेलल स्केल से ऊपर एक लाइन अगर ड्रॉ कर दो ना, सो दे विल स्टार्ट टचिंग. ठीक है, दैट वे यू कैन मेजर द एंगल. सी, इस पेपर में मेजर एंगल कहीं मीट नहीं कर रहा है, बट इफ यू कीप ऑन एक्सटेंडिंग द लाइन बैकवर्ड्स, एट वन पॉइंट इट इज गोइंग टू मीट. इफ यू सी लाइक दैट ना, at one point it is going to meet, and at that point you can measure the angle. या फिर इसी पेपर पे हमको मेजर कराना है, तो मैंने ऐसे मैंडिबुलर प्लेन पे एक लाइन ऐसे स्केल रखी और स्केल का अपर बॉर्डर ऐसे ड्रॉ कर दिया, then we suddenly this line will start meeting with the SN plane. Okay, then we will get it. One thing to note here is this diagram is actually for Down's analysis. FH plane draw किया हुआ है यहाँ पे, बट हमारे एनालिसिस में स्टेनर्स होगा, SN ड्रॉ होगा. सी, इट इज यहां से स्टेनर्स S और N. स्टेनर्स से हमको ये एंगल ड्रॉ करना है. दिस इज FH प्लेन N, दिस इज मैंडिबुलर प्लेन, ये डाउन्स का मैंडिबुलर प्लेन एंगल रहेगा एक्चुअल. ठीक है, सो going back, by the 5 skeletal parameters that are measured in skeletal Stainer's analysis, kya kya hai? It is the SNA angle, SNB angle, it is the mandibular plane angle, the occlusal plane angle, and ANB angle. These 5 measurements, yaad rakhna ekdum sequentially, inke values and inke inference chart bana lo yaad karne ke liye na, that way it becomes much easier. Kyunki book mein it's a 15-20 page chapter, yaad hi nahi rahega. You make a small chart and write and divide karke write down. Then it's very easy to remember. Then we come to the dental part of Stainer's analysis. Isme kya kya measurements hai? One is the upper incisor to NA angle. Okay, upper incisor ke long, basically kya karna hai ki upper incisor ke long axis pe ek angle line draw kar deni. Upper incisor ke long axis pe this line I have drawn here. Theek hai, so NAN मेजियन से ए पॉइंट ए पे एक लाइन खींचना है, एन ए एंड लॉन्ग एक्सिस ऑफ लोअर इनसाइजर. ये दोनों ड्रॉ करने के पास इन दोनों के बीच में जो ये एंगल है ना, इसे कहते हैं अपर इनसाइजर टू एन ए एंगल. ओके, इट इज नॉर्मली 22 डिग्रीज. इसका सिग्निफिकेंस क्या है? दिस एंगल इंडिकेट्स द रिलेटिव इंक्लिनेशन ऑफ द अपर इनसाइजर्स इन रिलेशन टू द मैक्सिलरी बेस. दैट मीन्स ये बता रहा है कि मैक्सिला के रिलेशन में अपर इनसाइजर इंक्लिनेशन क्या है, ज्यादा है कम है. नॉर्मली तो 22 डिग्री होता है, लेकिन अगर ये एंगल 22 से ज्यादा आ रहा है, दैट मींस मैक्सिलरी बेस से, मैक्सिलरी बोन से इंक्लिनेशन ज्यादा है, टूथ बाहर निकल रहे हैं, इंक्लाइंड है, आगे फॉरवर्ड प्लेस्ड है. ठीक है, एंड विच इज मोस्ट कॉमनली फाउंड इन क्लास 1 बायोमिक्स केसेस में, क्लास 2 डिव 1 केसेस में.
एंड सेकेंड पॉइंट इज अपर इनसाइड टू एन ए, वहां पे एंगल था, यहाँ पे लिनियर डिस्टेंस है. सी हियर इज द एन ए एंड हियर इज द टिप ऑफ द अपर इनसाइड. इससे इस लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है ये हमको फाइंड आउट करना है. दिस इज गिव्स अस द अपर इनसाइजर टू एन ए लिनियर डिस्टेंस. इट हेल्प्स इन असेसिंग द अपर इनसाइजर इंक्लिनेशन. द नॉर्मल वैल्यू इज 4 mm. एन इंक्रीज इन मेजरमेंट मीन्स प्रोक्लाइंड अपर इनसाइजर्स. अगर इस 4 mm से ज्यादा आगे है इनसाइजर, दैट मीन्स दे आर प्रोक्लाइंड. हमें ट्रीटमेंट में इनको पीछे लाना है. ठीक है. थर्ड इज द इंटर इनसाइजर एंगल. इफ यू ड्रॉ लाइन टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द अपर इनसाइजर एंड द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द लोअर इनसाइजर, फिर यहाँ पे जो ये एंगल बन रहा है ना, दिस इज द इंटर इनसाइजर एंगल. ओके. अगर ये अपर इनसाइजर और लोअर इनसाइजर प्रोक्लाइंड है, दैट मीन्स अपर इनसाइजर ऐसे है, लोअर इनसाइजर ऐसे है, तो क्या हुआ, ये एंगल छोटा हो गया. ठीक है. दैट मीन्स एवरेज इंटर इनसाइजर एंगल क्या है, 130 डिग्री. लेकिन लेस देन 130 डिग्री है, दैट मीन्स अपर इंसाइजर लोअर इंसाइजर प्रोक्लाइंड है. कब होते हैं, क्लास 1 बायमिक्स में या क्लास 2 डिव 1 में. या फिर अगर ये दोनों एंगल्स इंक्लिनेशन कम है इनका ना, अगर इनका इंक्लिनेशन कम है, दैट मीन्स ये पीछे प्लेस रिट्रोक्लाइंड है, तो ये डिस्टेंस बढ़ जाएगा, 130 से ज्यादा हो जाएगा. दैट मीन्स द अपर लोअर इंसाइजर रिट्रोक्लाइंड कब होते हैं, क्लास 2 डिव 2 के केस में होते हैं. Then we come to lower incisor to NB angle. Similarly, जैसे lower incisor to NA था, वैसे ही lower incisor to NB और lower incisor draw करके जो ये यहाँ पे angle निकल रहा है, this is the lower incisor to NB angle. It indicates the relative position of the central incisors to the mandibular base, okay, to the face as well. So, अगर more than 25 degree तो proclined है incisors and less than 25 degree retroclined है. Mean value क्या है, 25 degree. Then we come to lower incisor to NB linear distance. Same way. अगर यहाँ पे लोअर इनसाइजर टू एन बी मैंने ड्रॉ किया और एन बी लाइन ड्रॉ किया, ठीक है, अब इस इनसाइजर टिप से इस लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस एवरेज में 4 mm होना चाहिए. अगर 4 mm से ज्यादा हुआ, दैट मीन्स द लोअर इनसाइजर इज प्रोक्लाइंड फॉरवर्डली प्लेस्ड. अगर पीछे है 4 mm से, दैट मीन्स इट इज रिट्रोक्लाइंड और बैकवर्डली प्लेस्ड. सो दीज आर द फाइव मेजरमेंट्स ऑफ डेंटल एनालिसिस इन स्टेनियस. अपर इनसाइजर टू एन ए angle, linear distance, lower incisor to NB, angle, linear distance and inter-incisal angle. The fifth one is the Stainer's soft tissue parameter, that is the S-line. In well-balanced faces, according to Stainer, this S-line, it passes through a curve formed by the lower border of the mandible. Lower border of the nose, na? Midpoint of lower border of nose, approx, wo pass karta ye line, touching the upper and the lower incisors simultaneously. It means the upper and the lower incisors, they lie on the S line and they bisect the lower border of the nose in well-balanced faces. Okay, S line, ye hota hai, S line or soft tissue line. This is the Stainer's S line. Another parameter here is the Z angle. Since yahan hai, toh main bata deti hu, Z angle given by Merrifield. Agar option of Merrifield nahi hai, toh aap Tweed option choose kar sakte hain. Okay, Tweed or Mia Merrifield. First, you have to choose Merrifield. ये Z angle क्या है? FH plane, podion और orbital के बीच में जो line है, FH plane और line passing through the tip of through the chin and the most prominent lip, upper या lower lip जो prominent है ना, उसके through और chin के through आप जब ये line draw कर रहे हैं ना, तो ये angle जो हमें मिल रहा है, ये है Z angle. Average इसकी value होती है 80 degrees. ठीक है? ये बताता है position of chin in relation to the FH plane. ओके. अगर ये एंगल के वैल्यू ज्यादा है, दैट मींस चिन इज फॉरवर्डली प्लेस्ड. अगर ये वैल्यू कम है, दैट मींस चिन इज बैकवर्डली प्लेस्ड. ओके. सो इसको प्रोफाइल लाइन भी कहते हैं या जेड एंगल. प्रोफाइल लाइन और जेड एंगल, ये यूजली यू नो एंट्रेंस लेवल क्वेश्चन है. सो दिस लाइन, एस लाइन, जेड लाइन, जेड एंगल एंड अनदर वन आई एम गोइंग टू टेल यू इज द ई लाइन. किसने दिया था ई लाइन? रिकेट्स ने दिया था. ओके. इसमें क्या होता है, दिस इज अ लाइन पासिंग थ्रू द टिप ऑफ द नोज एंड चिन. ओके, दिस इज द लाइन पासिंग थ्रू द टिप ऑफ द नोज एंड द चिन. एंड अकॉर्डिंग टू दिस, अकॉर्डिंग टू रिकेट्स, इफ इन वेल बैलेंस्ड फेसेस द अपर लिप इज प्लस माइनस 4 mm बिहाइंड ई लाइन एंड द लोअर लिप इज
प्लस माइनस 2 mm बिहाइंड ई लाइन इन वेल बैलेंस्ड फेसेस, ठीक है, अकॉर्डिंग टू रिकेट्स ई लाइन. सो अगर अगर सॉफ्ट टिश्यू लाइन ऑफ रिकेट्स पूछे तो वह ई लाइन है, सॉफ्ट टिश्यू लाइन ऑफ स्टेनर है एस लाइन, एंड जेड एंगल है प्रोफाइल लाइन इज अनदर सॉफ्ट टिश्यू एंगल गिवन बाय ट्वीड और मेडिफील्ड. So before we go to the next analysis, I hope you people understood what I'm trying to explain you here. समझ में आया आप analysis कर पाओगे कि नहीं? Anybody समझ में आ रहा है what I'm trying to say? Yes, ma'am. I cannot hear you. Yes, ma'am. You. Yes, ma'am. Shall I proceed? आपको कोई डाउट है? जितने सारे स्टूडेंट्स है कोई डाउट है आप पूछ लो. अभी तक जितना सारा बताया दीदी, एक बार पूरा फर्स्ट से एक बार स्लाइड दिखा दो ना आप. Okay, fine. See, of Stainer's analysis, we have three parts: skeletal, dental, soft tissue. Skeletal ke 5 measurements hai: SNA, SNB, ANB, mandibular plane angle and occlusal plane angle. Dental ke 5 parts hai: upper incisor. Linear hota hai na, didi? Ye NA aur jo NA linear hota hai na? To ye linear kya hota hai? Ye didi ek bar samjha do na. Okay, linear actually kya hota hai? Upper incisor to NA. अपर एनए ड्रॉ करोगे और अपर इंसाइजर का जो टिप है ना ये, इससे हम एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं एनए पर, ठीक है, इस डिस्टेंस को फिर हम मेजर कर लेते हैं. सो दिस डिस्टेंस इज कॉल्ड एज द एनए अपर इंसाइजर टू एनए लीनियर डिस्टेंस. दैट मींस अपर इंसाइजर से एनए लाइन का लीनियर डिस्टेंस क्या है? पहले हमने एंगल मेजर किया, अब इस लाइन से अपर इंसाइजर का लीनियर डिस्टेंस क्या है वो हमने यहाँ मेजर कर लिया. ये लीनियर डिस्टेंस है, ठीक है. This is average में क्या होता है? Mean value 4 mm. अगर 4 mm से ज्यादा है, that means ये incisor आगे है, placed है. अगर 4 mm से कम है, that means ये incisor पीछे placed है. So it ये बता रहा है कि दांत जो upper incisor है, relative to the NA line वो आगे है या पीछे है, ठीक है. That means अगर आगे होगा तो क्या होगा? Maxillary dentition prominent लगेगा, है ना? Maxillary dentition prominent लगेगा. अगर पीछे हो तो मैक्सिलरी डेंटेशन रिट्रोक्लाइन लगेगा. सो हमें दिस इज व्हाई दिस इज इम्पोर्टेंट कि हमें पता चले कि कितना एंगल आगे या पीछे है. सो देन हमें पता चले वो कितना नॉर्मल के लिए कितना लाना है. ये हम सेल्फ पे मेजर कर सकते हैं बिफोर स्टार्टिंग एनी ट्रीटमेंट. ओके दीदी, हां समझ में आया है. सेम ही लोअर साइज टू एनबीबी होता है. ओके, नाउ आई प्रोसीड टू नेक्स्ट एनालिसिस इज द ट्वीड एनालिसिस गिवन बाय चार्ल्स एच ट्वीड. Given by Charles Tweed in 1950, so he used three lines to form a diagnostic treatment triangle. वो तीन तीन line क्या थे? एक तो Frankfurt horizontal plane था, this line. एक था mandibular plane angle. अब Tweed में Tweed के according mandibular plane angle क्या है? Tangent to the lower border of mandible and long axis of lower incisor. ये तीनों उन्होंने उस lines उसने draw करके तीन angle बनाए. The Frankfurt mandibular angle, the Frankfurt mandibular incisor angle. In the incisor mandible plane angle or the IMPA, and इसके accordingly in तीनों lines angles की value होनी चाहिए. Some of the three angles should be 180 degree. This he called as the diagnostic treatment triangle. Okay, and according to him the average values for FMA 25 degree, IMPA 90 degree and FMIA 65 degree. Basically इसका significance क्या है कि FMA तो हमें पता होता treatment से पहले, FMIA भी पता होता है और चेंज नहीं होता, बट IMPA अकॉर्डिंग टू द ट्रीटमेंट रिक्वायरमेंट हम IMPA को चेंज कर सकते हैं ट्रीटमेंट में, ठीक है. हाँ, अगर FMA का वैल्यू पता है, FMIA का वैल्यू पता है, तो इनको प्लस करके 180 डिग्री से माइनस कर दे तो हमें IMPA कितना होना चाहिए ना वो हमें पता चल जाता है, ठीक है. या फिर कितना है उस हिसाब से हमें पता चल जाता है कि ट्रीटमेंट में कॉम्प्रोमाइज करने के लिए हमें IMPA कितना पीछे करना है कितना आगे करना है. ये हम इस सिग्निफिकेंस है इस डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट ट्राइंगल के. So according to Tweed's FMA average value क्या होता है? 22 से 28 होता है. Then it is called as an average growth pattern. अगर more than 28 degree है, that means a vertical growth pattern.
and less than 22 hours, that means it is a horizontal growth pattern. Why important is because prognosis is good for cases in which FMA is between 16 to 26 and agar, the prognosis is good. 28-35, that means vertical growth pattern mein chala gaya hai. Prognosis is fair. Itna prognosis acha nahi hota treatment ka vertical growers mein. Aur agar more than 35 degree hai, that is extremely high vertical growth pattern hai, then treatment ka prognosis is very very bad and extraction also worsens the result. So this is the importance of diagnostic treatment triangle by Tweed. He also stressed the importance of keeping FMI angle between 65 to 70 degree. For an ideal IMP angle, usne kaha ki 65 to 70 degree to IMP, sorry FMI hai, for to maintain IMP at a certain, so that means agar hamara treatment mein IMP FMI is say 80 degree hai या 50 डिग्री है, तो हम ट्रीटमेंट में चाहेंगे आईएमपी 60 एफएमआई 65 टू 70 डिग्री आ जाए, उसके लिए हमें कितना आईएमपी कंपनसेट करना पड़ेगा वो हमें वैल्यू डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट ट्रायंगल बताती है. फॉर एग्जांपल अगर 80 डिग्री एफएमए 80 डिग्री है हमारा एफएमआई है, ठीक है, और हमारा एफएमए है से एफएमए है मेरा 50 डिग्री, ठीक है, 80 प्लस 150 क्या हो गया 130 डिग्री. That means हमारा IMP कितना होना चाहिए? Anybody? मेरा IMP 50 degree होना चाहिए ना, क्योंकि 180 minus 30, 130, 50 degree है. इस तरह से calculation, this is an example, ठीक है? कि मेरा value कैसे निकालूंगी मैं? Next we come to Witt's appraisal. Excuse me. It was given by Jacobson in 1975 as an assessment of the sagittal jaw relationship. That means anterior posterior jaw relationship assess karne ke liye given. This was originally described by Harvard in 1963 and then eventually by Jacobson in 1975. Jacobson, he introduced it in 1975 in South Africa in University of Witwatersrand. Isiliye isko kehte hai Witt's analysis, because based on the name University of Witwatersrand, it measures the anterior posterior position of the jaw to each other in linear distance. ANB kya karta hai, angle mein measure karta hai na, waise hi Witt's linear distance measure karta hai between the upper and lower jaws in linear distance measure karta hai. So what is Witt's appraisal? It is a measure of the extent to which maxilla and mandible are related to each other in the anterior posterior or sagittal plane. It is used in cases where the ANB angle is considered not so reliable due to factors like the position of the nasion and the rotation of the jaws. Agar position of nasion clear nahi hai ya phir jaw rotated hai na, to ANB angle assess karne mein difficulty hoti hai. That means it is not correct. उस टाइम पे एनबी असेस तो हम कर सकते हैं, लेकिन यू कैन से देयर इज अ फॉल्टी रिजल्ट. सो इन दैट केसेस हम विथ्स एनालिसिस करते हैं. विथ्स एनालिसिस क्या करते हैं बेसिकली, यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, पॉइंट ए से फंक्शनल ऑक्लूजल प्लेन हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, उसके बाद में ए पॉइंट से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ऑक्लूजल प्लेन पे, फिर बी पॉइंट से हमने एक ऑक्लूजल प्लेन पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया. इन दोनों, इस लाइन को कह दिया हमने ए, इस लाइन को कह दिया हमने बी, इन दोनों के बीच का जो लिनियर डिस्टेंस है अलोंग द ऑक्लूजल प्लेन हमने ये मेजर कर लिया, ठीक है. विथ दिस इज द विथ्स अप्रेजल. एवरेज में क्या होता है, मेल्स में द एओ इज -1 mm बिहाइंड बीओ एंड फीमेल्स में एओ कोइंसाइड्स विद बीओ. दिस इज द आइडियल रिलेशनशिप बिटवीन पॉइंट ए एंड पॉइंट बी. बट इन क्लास टू स्केलेटल केसेस में क्या होता है, एओ इज लोकेटेड अहेड ऑफ बीओ. इन क्लास थ्री पेशेंट में क्या होता है, बीओ इज लोकेटेड अहेड ऑफ एओ. Therefore, the greater the width reading, the greater is the jaw discrepancy. Now we come to the Downs analysis. This is the last analysis. It was for UG level mein HR analysis janne se ho jayenge. So Downs analysis, it was given by W.B. Downs in 1925. It is one of the most frequently used cephalometric analysis. Important to note that it was done on based on readings of 20 Caucasians. Okay, this is sometimes a Viva question. या फिर एमसीक्यू क्वेश्चन, दैट इट इज बेस्ड ऑन फाइंडिंग्स ऑफ 20 कोकेशियंस, एज ग्रुप क्या है 12 टू 17 इयर्स इन बोथ सेक्सेस. नाउ कंसिस्ट ऑफ 10 पैरामीटर्स, 5 आर स्केलेटल एंड 5 आर डेंटल. स्केलेटल पैरामीटर्स क्या क्या है डाउन्स एनालिसिस के, फेशियल एंगल, एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी, एबी प्लेन एंगल, मैंडिबल प्लेन एंगल एंड वाई एक्सिस. फेशियल एंगल सबसे पहले क्या है, इट इज एंगल बिटवीन द, it is the angle between the FH plane
इन द फेशियल एंगल, फेशियल प्लेन, फेशियल प्लेन क्या है, एनपॉग, एनपॉग को कहते हैं फेशियल प्लेन. नेजियन से पोगोनियन पे लाइन ड्रॉ कर दो, वो होता है फेशियल प्लेन. फेशियल प्लेन से एफएच प्लेन के बीच में जो मेजरमेंट होता है ना, दिस एंगल इज द फेशियल प्लेन एंगल. एवरेज है 87 डिग्री, रेंज है 82 से 95 डिग्री. दिस एंगल गिव्स एन इंडिकेशन ऑफ द एंटेरो पोस्टीरियर पोजीशन ऑफ द मैंडिबल इन रिलेशन टू द अपर फेस. एंटेरो पोस्टीरियर दैट मींस आगे पीछे रिलेशनशिप ऑफ द मैंडिबल लोअर जॉइंट रिलेशन टू द अपर फेस. ठीक है, दिस एंगल, अगर ये एंगल इंक्रीज हो जाता दैट मीन्स मैंडिबल इज फॉरवर्डली प्लेस्ड, कब होगा, क्लास थ्री केसेस में. अगर दिस एंगल इंक्रीज हो जाता दैट मीन्स मैंडिबल इज बैकवर्डली प्लेस्ड, कब होगा, क्लास टू केसेस में. फिर सेकेंड इज द एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी. एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी क्या करता है, इट रिवील्स कन्वेक्सिटी और कनकेविटी ऑफ द स्केलेटल प्रोफाइल. अब कन्वेक्सिटी या कनकेविटी क्या होता है, आई एम अज्यूमिंग कि आप लोगों को पता है कि कन्वेक्सिटी क्या होता है, कनकेविटी क्या होता है. ठीक है, बेसिकली दिस इज कन्वेक्स बोलेंगे या दिस इज कनकेव बोलेंगे इस तरह से. ठीक है, सो रिवील्स कन्वेक्सिटी या कनकेविटी ऑफ द स्केलेटल प्रोफाइल. एवरेज वैल्यू क्या है, 0 डिग्री. रेंज क्या है, 8.5 से 10 डिग्री. सी, सो एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी क्या है, एंगल बिटवीन पॉइंट्स एन ए लाइन और एपॉग लाइन के बीच में जो एंगल है ना, उसको कहते हैं हम स्केलेटल कन्वेक्सिटी. अब एन ए लाइन यहाँ पे, दिस एन ए लाइन हमने इसको थोड़ा एक्सटेंड कर दिया, यहाँ पे एन ए लाइन है यहाँ पे. ठीक है, और यहाँ है एपॉग लाइन. सो इन दोनों के बीच का जो एंगल है ना, इसको कहते हैं एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी. इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेम्बर, दिस एंगल इज ऑलवेज पॉजिटिव और इंक्रीज इन वैल्यू इन when maxilla is prominent, that means in class 2 cases, this angle is always positive and negative and decrease in value ka prognathic profile mein. Prognathic profile kab hoga, class 3 cases mein. I'll explain. Ye angle of convexity, angle is between NA line and APOG line. So this angle, it is always positive in class 2 cases. Hamesha negative hoga kab, class 3 case mein. वैल्यू इंक्रीज कब होगा, क्लास टू केस में, या मैक्सिला प्रोग्नैथिक है, नेगेटिव डिक्रीज कब होगा, क्लास थ्री केस में, या मैंडिबल पीछे है. सो थर्ड इज द वाई ग्रोथ एक्सिस. वाई ग्रोथ एक्सिस क्या होता है, एंगल बिटवीन द एफएच प्लेन एंड हियर इज द एसजीएन लाइन. द एसजीएन लाइन इज द ग्रोथ एक्सिस एंड एफएच प्लेन. इन दोनों के बीच में जो ये एंगल है ना, इसको कहते हैं वाई ग्रोथ एक्सिस. मीन वैल्यू इज 59 डिग्री. ये एंगल अगर इंक्रीज हो रहा है दैट मींस वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न है. अगर डिक्रीज हो रहा है, वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न इन क्लास टू पैटर्न है. अगर डिक्रीज हो रहा है दैट मींस क्लास थ्री पैटर्न या हॉरिजॉन्टल ग्रोवर है. दिस बेसिकली दिस एंगल इंडिकेट्स द ग्रोथ पैटर्न ऑफ द पेशेंट. एंगल ज्यादा है तो वर्टिकल ग्रोवर है, एंगल कम है तो हॉरिजॉन्टल ग्रोवर है. लास्ट वन इज द एबी प्लेन एंगल. दिस एंगल ये एंगल क्या है, एनपोग लाइन और ए बी लाइन के बीच में जो ये एंगल है, इसको कहते हैं ए बी प्लेन एंगल. एवरेज वैल्यू क्या है, -4.6 डिग्री. रेंज क्या है, -9 से 0 डिग्री. दिस एंगल इंडिकेट्स द मैक्सिलोमैंडिबुलर रिलेशनशिप इन रिलेशन टू द फेशियल प्लेन. मैक्सिलोमैंडिबुलर का रिलेशनशिप इन टू द फेशियल प्लेन बताता है ये एंगल. इज दिस एंगल इज ऑलवेज नेगेटिव इन क्लास थ्री केसेस एंड positive in class 2 cases. Class 2 cases. Angle of convexity is positive in class 2 cases and negative in class 3. AB plane angle is negative in class 2 cases and positive in class 3. Yeah, fir class 1 with prominent prognathic mandible. Ye direct short MCQ question bhi aata hai. Then last one is the mandibular plane angle. मीन वैल्यू मैंडिबुलर प्लेन एंगल क्या होगा, इसमें एफ एच प्लेन एंगल एंड जियो एमई के बीच में. मैंडिबुलर प्लेन एंगल इन डाउन इज जियो एमई और रेफरेंस प्लेन क्या है, एफ एच प्लेन और जियो. क्या करते हैं, यहाँ पे एक स्केल रख के स्केल का आउटर बॉर्डर ड्रॉ कर दो और उसको धीरे धीरे एक्सटेंड कर दो, तो क्या होगा, इस लाइन के साथ मिल जाएगा. तो ये एंगल हमें मिल गया मैंडिबुलर प्लेन एंगल. ठीक है, एवरेज क्या है, 22 डिग्री. रेंज क्या है, 17 से 28 डिग्री. दिस एंगल इज इंक्रीज then that means hyperdivergent growth pattern है या फिर vertical grower है. अगर decrease हो जाता है that means horizontal grower है, या फिर अगर extremely कम हो जाता है ना, तो that means we have a
लो एंगल केस दैट मीन्स डीप बाइट में होते हैं. अगर बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है ना तो ओपन बाइट केस बन जाता है. दिस मीन्स क्या होता है बेसिकली ये एंगलाइन ऐसे पीछे एक्सटेंड हो गई. दैट मीन्स ये हमारा एफ एच प्लेन था और ये हमारा इस तरह से लाइन हो गया. तो क्या होगा ये मेरा अपर टीथ और लोअर टीथ मिलेंगे नहीं, ये ओपन बाइट डेवलप हो जाएगा. ठीक है, अगर ये एंगल ऐसे और बहुत फ्लैट है, मैंडिबुलर प्लेन में बहुत कम है इस तरह से है, तो ये एंगल बहुत कम हो गया ना तो ये डीप बाइट में होता है. अगर एंगल ज्यादा हो गया ना ये ओपन बाइट के केस में होता है, ये वर्टिकल ग्रोवर केस में होता है. फॉर एग्जाम्पल ये एग्जाम्पल मैंने लास्ट टाइम आपको दिया था कि आप अगर ऑब्जर्व करो मैंडिबुलर प्लेन एंगल ऐश्वर्य राय का. Here मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दिया इस तरह से. एंड हियर इफ यू ऑब्जर्व फॉर कटरीना कैफ यू विल ऑब्जर्व कि ये एंगल कितना स्टीप है यहाँ पे इस तरह से, ये वर्टिकल ग्रोवर है और ये कितना नॉर्मल लग रहा है. ठीक है, अगर मैंने एफ एच यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, अगर मैंने एफ एच यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, अब अगर मैंने एक्सटेंड कर दिया इसको पीछे, तो ये एंगल देखो यहाँ पे, और मैंने अगर इसको यहाँ एक्सटेंड कर दिया और यहाँ एक्सटेंड कर दिया, तो ये कितना ये एवरेज केस है, एवरेज ग्रोवर है. और यहाँ क्या है, ये एंगल कितना बड़ा हुआ है, तो ये वर्टिकल ग्रोवर है. ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा है. सो समझ में आ रहा है मैंने जो भी स्केलेटल पैरामीटर्स बताए डाउन के, स्पेशल एंगल, एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी, एबी प्लेन एंगल, मैंडिबुलर प्लेन एंगल, वाई एक्सिस. कुछ कंफ्यूजन है इनमें? एनीबडी, कुछ कंफ्यूजन आ रहा है? समझ में आया एग्जांपल्स के साथ में? फेशियल एंगल बिटवीन एफएच प्लेन एंड पॉक, ठीक है, गिव्स रिलेशनशिप ऑफ मैंडिबल. मैंडिबल कितना आगे या पीछे ये बताता है. एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी क्या बताता है, कितना मैक्सिला मैंडिबल एक दूसरे से आगे या पीछे है. ठीक है, पॉजिटिव एंगल मतलब क्लास टू केस है, नेगेटिव एंगल है तो क्लास थ्री केस है. वाई ग्रोथ एक्सिस क्या है, बिटवीन एफ एच प्लेन एंड ग्रोथ एक्सिस सेलर जीएन. ठीक है, अगर एंगल इंक्रीज है दैट मींस वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न, डिक्रीज है हॉरिजॉन्टल ग्रोथ पैटर्न. और अगर एंगल वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न है तो ओपन बाइट हो सकता है या नहीं भी हो सकता है. एंड अगर हॉरिजॉन्टल ग्रोथ पैटर्न है देयर इज अ चांस कि वो डीप बाइट केस होगा. एबी प्लेन एंगल गिव्स रिलेशनशिप, इंडिकेट्स द मैक्सिमम मैंडिबुलर रिलेशनशिप इन रिलेशन टू द फेशियल प्लेन, नेगेटिव फॉर क्लास टू, पॉजिटिव फॉर क्लास थ्री एंड क्लास वन प्रोग्नैटिक मैंडिबल्स. The mandibular plane angle, it gives the relationship of the mandibular plane GOME to the FH plane in Downs analysis. एक बड़ा हुआ है, that means vertical growth pattern, कम है मतलब horizontal growth pattern. See, Ashwarya's face, FH plane से mandibular plane क्या है, average growth बता रहे. But in case of Katrina cap, this angle is increased. That means it is a vertical growth pattern. So now we come to the dental parameters in Downs analysis. First is the cantilever occlusal plane. It is between the FH plane, this is the FH plane and the occlusal plane. Occlusal plane kya hai Downs mein? It is bisected between the upper and lower molars and the incisal overlap ke beech mein bisect karke jo line banayenge. Isse hum scale ek yahan pe ek scale rakhungi, scale ka upper border mein draw kar dungi, aise parallel line ban gaya. Theek hai, occlusal plane ki parallel ek line bana di maine. So this angle is the occlusal plane angle now. ठीक है, मीन वैल्यू 9.3, रेंज 1.5 टू 14 डिग्री. दिस इट गिव्स अ मेजर ऑफ द स्लोप ऑफ द ऑक्लूजल प्लेन रिलेटेड टू द एफएच प्लेन. अगर ऑक्लूजल प्लेन बढ़ गया दैट मींस बड़ा हुआ है दैट मींस वर्टिकल ग्रोअर है, एंड कम है दैट मींस हॉरिजॉन्टल ग्रोअर. सो नेक्स्ट इज द इंटर इंसाइजल स्केलेटल पैरामीटर्स, फेशियल एंगल, एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी, एबी प्लेन एंगल, मैंडिबुलर प्लेन एंगल एंड वाई ग्रोथ एक्सिस. फेशियल एंगल क्या करते हैं, खासियत क्या है, वो मैंडिबल की पोजिशन बताता है कि मैंडिबल कितना आगे है पीछे है. ठीक है, एंगल ऑफ कन्वेक्सिटी क्या करता है, फेशियल कन्वेक्सिटी बताता है. दैट मींस इन अ सेंस फेशियल कन्वेक्सिटी या कनकेविटी बताता है. दैट मींस मैक्सिला या मैंडिबल में कौन सा ज्यादा प्रोमिनेंट है, प्रोग्नैथिक है, आगे पीछे वो बताते हैं. इट इज ऑलवेज पॉजिटिव फॉर क्लास टू, नेगेटिव फॉर क्लास थ्री. एबी प्लेन एंगल क्या है, अगेन रिलेशनशिप बिटवीन एन पॉक एंड एबी लाइन मेजर करता है. ऑलवेज इट इज ऑलवेज नेगेटिव फॉर क्लास टू एंड पॉजिटिव फॉर क्लास थ्री एंड क्लास वन विद प्रोग्नैथिक मैंडिबल. मैंडिबुलर प्लेन एंगल एंड वाई ग्रोथ एक्सिस का क्या काम है, ग्रोथ पैटर्न बताना, पेशेंट का ग्रोथ पैटर्न बताना. अगर इंक्रीज वैल्यू है दैट मींस वर्टिकल ग्रोथ पैटर्न, कम है मतलब हॉरिजॉन्टल ग्रोथ पैटर्न. इसका सिग्निफिकेंस कहाँ से आता है, सिग्निफिकेंस आता है इफ यू गो बैक टू द ट्वीट्स का स्लाइड मैंने आपको दिखाया था, वो उसमें क्या दिया था, जैसे कि अगर आपका वैल्यू 22 से 28 आ रहा है दैट मींस नॉर्मल ग्रोथ पैटर्न है.
ठीक है 28 से 35 के बीच में एंड प्रोग्नोसिस इज गुड फॉर 22 to 28 डिग्री मैंडिबुलर प्लेन एंगल. अगर बढ़ जाता है दैट मीन्स 28 से 35 के बीच में प्रोग्नोसिस क्या है, ट्रीटमेंट का फेयर है. एंड मोर देन 35 डिग्री अगर हो तो क्या है, प्रोग्नोसिस इज बैड. सो इन दैट केस हमको पता चल जाता है कि प्रोग्नोसिस क्या है, ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट प्लान क्या करने से अच्छा है, क्या नहीं करना चाहिए. सो ऑल दिस हेल्प्स अस इन कोरिलेटिंग. सो शैल आई प्रोसीड? हाँ दीदी. गाइस शैल आई प्रोसीड? या ओके. सो देयर आर 5 पैरामीटर्स लेफ्ट इन डाउन्स एनालिसिस. द कांट ऑफ ऑक्लूजल प्लेन, it gives a measure of the occlusal plane related to the FH plane. Agar bada hua angle hai, that means vertical growth pattern hai. Agar kam hai, that means horizontal growth pattern and deep bite. Important to understand all these things. Aise rakta marne se nahi hoga, because exam mein aapko hai na, matlab mere university exam mein to like analysis, downs analysis karne ke baad se stain, I wanted stainers, lekin stainer sabse easy hai, nahi mila. So downs analysis karne ke baad uska inference likhna hai, kya ek pattern hai, wo sab explain karna hai. So it is very important ki aapko pata ho ki kya hai, kaise hai. आप इन्फरेंस लिख सको लास्ट में कि ये किस टाइप का पैटर्न है. ठीक है, अगर आपके एफएच प्लेन, सी फॉर एग्जांपल, अगर आपका एफएच प्लेन, वेट जस्ट अ मिनट, फॉर एग्जांपल आपका एफएच प्लेन, occlusal plane, mandibular plane, almost parallel है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, लाइक थोड़ा सा एफएच प्लेन ऐसा, occlusal plane ऐसा, ऐसे करके. अगर सी इन दिस केस ऑलमोस्ट parallel से है ना, तो ये horizontal grower है deep with deep bite. ठीक है, अगर इस टाइप का है ना, दैट मीन्स ये टुवर्ड्स वर्टिकल ग्रोइंग पेशेंट है, क्या तो एवरेज ग्रोअर है. इस टाइप से आपका एफएच प्लेन, occlusal plane, mandibular plane इस टाइप से जा रहा है ना, तो दिस इज अ वर्टिकल ग्रोइंग पेशेंट, वर्टिकल ग्रोइंग पेशेंट. ठीक है, एंड अगर सिवियर बहुत ज्यादा ही ऐसे इस तरह से होता है ना, तो दिस बिकम्स अ ओपन वर्टिकल ग्रोअर, हाइपर डाइवर्जन केस विद ओपन बाइट. ठीक है, सो ये पता होना चाहिए सो दैट यू कैन राइट इन एग्जाम. नाउ वी कम टू सेकेंड वन इज द इंटर इंसाइजल एंगल. ये सेम है स्टेनियस की तरह, जैसे मैं आपको बताया था कि इसमें एवरेज जो होता है 130 होता है. लॉन्ग एक्सिस ऑफ लोअर अपर इंसाइजर और लोअर इंसाइजर के थ्रू लाइन ड्रॉ कर दो, तो यहाँ जो ये एंगल है ये हमारा है इंटर इंसाइजल एंगल. मोर देन 130 डिग्री हुआ दैट मीन्स अपर एंड लोअर इंसाइजर्स रेट्रोक्लाइंड है ये एंगल्स. अगर लेस देन 130 डिग्री हुआ दैट मीन्स अपर एंड लोअर इंसाइजर्स प्रोक्लाइंड है, तभी एंगल कम हो जाएगा. नाउ इंसाइजर ऑक्लूजल प्लेन एंगल, बेसिकली व्हाट हैपेंस, ऑक्लूजल प्लेन और लोअर इंसाइजर, लॉन्ग एक्सिस और लोअर इंसाइजर ड्रॉ करने के बाद में द इंफीरियर इनसाइड एंगल का वैल्यू, से दिस एंगल इज 80 डिग्री. ठीक है, तो हम 90 में से 80 माइनस करेंगे तो बचेगा 10 डिग्री. तो हमारा इंसाइजर ऑक्लूजल प्लेन एंगल है 10 डिग्री. ओके, एवरेज वैल्यू क्या है, 14.5 डिग्री, रेंज है 3.5 से 20 डिग्री. निकालते कैसे हैं, ऑक्लूजल प्लेन, लॉन्ग एक्सिस और लोअर इंसाइजर ड्रॉ कर लिया. द इंफीरियर इनसाइड एंगल, ये है इंफीरियर इनसाइड एंगल. इंफीरियर ये इस लाइन के ऊपर वाला पार्ट क्या है, सुपीरियर. नीचे वाला पार्ट क्या है, इंफीरियर. तो इंफीरियर ये क्या है, आउटसाइड. ये क्या है, इनसाइड. तो इंफीरियर इनसाइड एंगल ये जो है, ये एंगल निकाला आपने और 90 से माइनस कर दिया, तो हमें मिलता है इंसाइजर ऑक्लूजल प्लेन एंगल. इंक्रीज इन द एंगल इज सजेस्टिव ऑफ इंक्रीज लोअर इंसाइजर प्रोक्लिनेशन. अगर ये एंगल इंक्रीज होता है, 14 रेंज से इंक्रीज हो रहा है, दैट मीन्स रेंज से इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इट इज अ प्रोक्लाइंड इंसाइजर, लोअर इंसाइजर प्रोक्लाइंड है. ओके, नाउ वी प्रोसीड टू इंसाइजर मैंडिबुलर प्लेन एंगल. इसमें क्या करते हैं, लॉन्ग एक्सिस ऑफ लोअर इंसाइजर ड्रॉ किया, लॉन्ग एक्सिस ऑफ लोअर इंसाइजर मैंडिबुलर प्लेन एंगल ड्रॉ किया. ठीक है, अब आपने क्या किया, ये एंगल निकाला. ठीक है, ये एंगल निकाला, से इट इज 110. ठीक है, इसको 90 से आपने, इससे आपने 90 माइनस कर दिया, तो जो वैल्यू निकला ना, ठीक है, ये आपका हो गया इनसाइजर मैनुअल प्लेन एंगल. सॉरी आई हैव टोल्ड यू रॉन्ग, 90 से आपने माइनस करना है इसको. ठीक है, तो ये नेगेटिव में निकलता है वैल्यू. ठीक है, समझ में नहीं आ रहा, फिर सुनना है. आज तो
Pardon, I cannot understand what you guys are telling. So increase in this angle is indicator of again increase अगर angle हो रहा है क्या है lower inside the proclination है ठीक है यहाँ पे क्या करते हैं हम nine जो भी value आ रही है ना inferior inside angle की उसको हम 90 से minus करते हैं ठीक है 90 से minus करते हैं hello Hello, anybody? They can you listen to me? Yes, ma'am, we can. Ma'am, can you repeat it? Wait, I will. Just give me some time, I'll repeat. Wait. Okay. So, agar incisor occlusal plane angle kya karte hain? Ye angle hum nikala humne. Theek hai, isko hum 90 se minus kar dete hain. ये जो एंगल निकल रहा है ठीक है ये हमको देता है इंसाइजर ऑक्लूजल प्लेन एंगल मैंडिबुलर प्लेन इंसाइजर मैंडिबुलर प्लेन एंगल निकालने में क्या है एवरेज वैल्यू है 1.4 एंड मीन वैल्यू क्या है -8.5 टू +7 डिग्री इसका मीन वैल्यू है ठीक है इसमें क्या करते हैं ये लॉन्ग ऑफ लोअर इंसाइजर एंड टेंजेंट टू लोअर बॉर्डर हमने मैंडिबुलर प्लेन एंगल GOME नाउन का हमने ड्रॉ कर लिया ठीक है और ये जो भी एंगल निकला ना ये एंगल है हमारा इससे हमने -90 कर देना है -90 ऐड कर देना है दैट मींस मान लो ये एंगल मेरा 100 निकला ना तो मैंने इसे -90 कर दिया ऐड ठीक है समझ रहे हो तो yes, जो वैल्यू निकली ना वो हमारा इंसाइजर मैंडिबुलर प्लेन एंगल है ओके नाउ वी गो टू अपर इंसाइजर टू ए पॉइंट लाइन जैसे हमने अपर इंसाइजर टू एन ए लीनियर डिस्टेंस मेजर किया था स्ट्रेनर्स में वैसे ये भी एक लीनियर डिस्टेंस है कहां से ए पॉइंट से एंड पीओजी पॉइंट से हमने ये लाइन ड्रॉ कर दी और टिप ऑफ द लोअर अपर इंसाइजर से हमने ये लीनियर डिस्टेंस परपेंडिकुलर लीनियर डिस्टेंस मेजर करा दिस डिस्टेंस एवरेज में क्या होता है 2.7 ठीक है रेंज इज 1 to 5 mm अगर दिस इफ द लोअर अपर इंसाइजर इज से लीनियर एपोक का लीनियर डिस्टेंस ज्यादा है दैट मींस अपर इंसाइजर इज प्रोक्लाइंड या फॉरवर्डली प्लेस्ड अगर पीछे कम है दैट मींस रेट्रोक्लाइंड या बैकवर्डली प्लेस्ड ठीक है दिस फिनिशेस आवर डाउन्स एनालिसिस दिस फिनिशेस माय डाउन्स एनालिसिस एनी क्वेश्चंस विद डाउन्स एनालिसिस So okay, now I'm going to proceed. I'll go show you two picture-based questions. हैं ये Downs bigelogram कहते हैं इसको या Downs polygon कहते हैं इसमें क्या करते हैं Based on several parameters यहाँ पे एक mean value दिखा दिया है extraction cases के लिए value और non-extraction के लिए cases के लिए value plot करके हम decide करते हैं value plot करके कि ये कौन सा case है extraction case या non-extraction based on mean values हमने plot कर दिया ठीक है So basically what you have to remember is कि अगर इस type का कोई diagram आपके पास exam में आया और आपको पूछा कि ये क्या है तो दिस इज डाउन्स विग्लोग्राम या फिर डाउन्स पॉलीगॉन यू हैव टू जस्ट रिमेम्बर दिस सिमिलरली अगर इस टाइप का कोई डायग्राम आपके पास आया तो आपको याद रखना है कि ये क्या है इट इज कॉल्ड एज दिस इज कॉल्ड एज स्टेनर्स स्टिक या स्टेनर्स कॉम्प्रोमाइज बेसिकली क्या होता है बेस्ड ऑन ए एंड बी एंगल अपर इंसाइजर और लोअर इंसाइजर का वैल्यूज क्या होना चाहिए बेस्ड ऑन ए एंड बी एंगल ये हमें बताता है फॉर एग्जाम्पल कि मेरे ए एंड बी एंगल पेशेंट का है 4 degree ठीक है और उसका अपर इंसाइजर टू एनी डिस्टेंस क्या होगा 20 degree एंड 27 degree हमें कंपनसेट करना होगा इतना मुझे लाना पड़ेगा अगर 4 degree है उसका ठीक है लेकिन अपर इंसाइजर टू एनी एंड अपर इंसाइजर टू एन बी एंगल बढ़े हुए हैं तो मैं इसको कितना कम कर सकती हूँ इतना कम मैं 20 तक अपर इंसाइजर टू एन ला सकती हूँ लोअर इंसाइजर टू एन भी 27 degree तक मैं इसको ला सकती हूँ इतना मैं पीछे आगे पीछे कर सकती हूँ ये मुझे ये स्टेनर्स कॉम्प्रोमाइज स्टेनर्स टिक्स बताता है कि बेस्ड ऑन ए एन बी मेरा अपर इंसाइजर टू एन ए फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा ए एन बी 2 degree है तो मेरा अपर इंसाइजर टू एन ए 22 degree है लीनियर डिस्टेंस 4 mm है लोअर इंसाइजर टू एन बी 25 degree है लीनियर डिस्टेंस 4 mm है बेस्ड ऑन ए एन बी 2 degree ये मेरा वैल्यू होना चाहिए ठीक है
तो अगर 4 डिग्री है तो मेरा ए अपर इंसाइजर टू एनए एंगल लीनियर डिस्टेंस, लोअर इंसाइजर टू एनबी एंगल लीनियर डिस्टेंस कितना होना चाहिए, ये चार्ट मुझे बेस्ड ऑन एएनबी बताता है। सो अकॉर्डिंग टू ट्रीटमेंट, अगर मेरे ट्रीटमेंट में 4 डिग्री एएनबी है तो मेरे पेशेंट का अपर इंसाइजर टू एनए एनबी कितना होना चाहिए एंगल एंड लीनियर डिस्टेंस, इस चार्ट से मुझे पता चल गया। सो अकॉर्डिंगली मैं ट्रीटमेंट को प्लान कर सकती हूँ कि मुझे लाने के लिए आगे पीछे कितना कैसे करना है। सो दिस इज कॉल्ड स्टेनर्स स्टिक या स्टेनर्स कॉम्प्रोमाइज। So with this, my presentation is finished.